जल्दी से इन सभी बच्चों को पिंजरे में बंद कर देता हूँ। ओए जोकर, ये ले तेरा बेटा। अब मेरा बेटा मुझे वापस कर दे। ठीक है, ये लो। ओए जोकर, ये ले तेरा दूसरा बेटा, अब मेरा बेटा मुझे वापस कर दे। ठीक है, ये लो तुम्हारा बेटा। ओए गोरिल्ला, ये ले तेरा आखिरी बेटा, अब मुझे मेरा पोता वापस कर दे। लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट पे आई लव पापा लिख दो। और अगर नहीं करते हो तो मैं समझ जाऊंगा तुम तुम्हारे पापा से प्यार नहीं करते हो। ठीक है, तुम्हारे पोते को भी छोड़ देता हूँ।